यस के स्थान पे हम क्या बोल सकते हैं? यप, या, श्योर, आई डू, आई। नो के स्थान पे हम और क्या बोल सकते हैं? नोप, नो वे, सॉरी, नॉट लाइकली। ओके के स्थान पे हम क्या बोल सकते हैं? राइट, फेयर इनफ, साउंड्स गुड। एंड लास्ट वाला मेरा फेवरेट है, ओकी डोकी। थैंक यू फॉर लिसनिंग।